क्या नाम है आपका? दिनेश कुमार। कहाँ रहते हैं दिनेश जी? बरौर। अच्छा, तो क्या समस्या रहती थी आपको? मुझे दवाई रिएक्शन कर रही थी जब मैं काम करने गया था, तभी मुझे खांसी बहुत होने लगी। फिर मैंने 2-3 जगह इलाज अपनी दवाई ली थी, कोई फायदा नहीं हुआ। रुद्रपुर से भी ली, बरौर से भी ली, नवाबगंज से ली, पीलीभीत से ली। अच्छा, इतनी जगह से जी। खांसी की दवाई ली, सही नहीं हुई? खांसी नहीं सही हुआ। फिर इनसे मेरा परिचय हुए, तब मैंने इनसे दवाई ली, तब मैं ठीक हुआ। अच्छा, तो आपने फिर प्रोडक्ट इनका यूज़ करा? इन्होंने दिया मैम ने आपको हाँ, प्रोडक्ट? वो दिया था। अच्छा, तो यही प्रोडक्ट दिया ना? हाँ, यही वाला दिया। अच्छा, तो कितने लगभग कितने समय में ठीक हो गई ये खांसी? ये मेरे लगभग 15 दिनों में ठीक हुई। 15 दिन में बिल्कुल फिट हो गए? करीब फिट हो गया। यानी इतनी समस्या रुद्रपुर से ले गए आपने, पता नहीं कहाँ कहाँ तक इलाज करा हाँ, लिया। काफ़ी करवाया था। अच्छा, तो अब बिल्कुल फिट हैं? फिट हो गया। तो ऐसी किसी को समस्या होगी तो बताएंगे? जी, भरोसा है पूरा? पूरा भरोसा है। अच्छा जी, चलिए ठीक है, ओके। तो बाकी इस तरीके की समस्या अगर किसी को हो तो उनके लिए क्या कहना चाहेंगे? उनके लिए ये कहूँगा, यही दवाई आप ले लो, यूज़ करो और आपको फ़ायदा होगा इससे। अच्छा, चलिए बहुत बढ़िया।